सो हे व्हाट्सअप गाइस, मेरा नाम है अहमद है। आप देख रहे हैं हमारे चैनल ARM टेक्निकल। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक बहुत बेहतरीन टिप्स बताने वाला हूं, जो कि आपका स्पीकर अगर बेकार नहीं होता है फिर भी सही होता है, फिर मतलब आप सोचते हैं कि ख़राब हो गया, आप चेंज करके देखते हैं तो भी आपके स्पीकर में आवाज़ नहीं आती है। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को एक बहुत बेहतरीन सॉल्यूशन बताने वाला हूं। तो आज अब इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो को कहीं से कहीं तक भी स्पीक मत करिएगा। तो देखिए, मैं आप लोगों को यहाँ पे पहले जो इसकी रिंगर है वो सुनाकर दिखा देता हूँ, ठीक है गाइज। तो चलिए, मैं यहाँ से इसकी जो रिंगर है वो यहाँ से निकाल लेता हूँ और आपको सुना देता हूँ पहले। तो बहुत इजी तरीका है ये, वो भी मैं आप लोगों को बताऊँगा क्या क्या आपका करना पड़ेगा। हर चाइना के फ़ोन में जो भी है आपके पास वहाँ पे कर सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो है ये रिंगर बिल्कुल भी बोल नहीं रही है। अब देखो, मैं आप लोगों को यहाँ पे एक चीज़ दिखा दूँ जो ये रिंगर बोल रही है। देखिएगा, यहाँ पे एक वायर है जिस पे मैं टकराऊँगा तो ये रिंगर बोलने लगेगी। तो देखिए, तो मैं पूरा बताऊँगा कैसे कैसे लगाना है इसको। तो ये वायर इससे लगाएंगे तो आप ये बोलने लगेगी, जैसे कि मैंने आप लोगों को दिखा दिया। सो गाइस, आपको करना क्या पड़ेगा, देखिए मैं आप लोगों को सिंपल से एक तरीका बता देता हूँ। जहाँ आपका स्पीकर है, देख सकते हैं, जहाँ आपका स्पीकर है, जो स्पीकर होगा आपका वो मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखा देता हूँ। सो गाइस देखिए, जहाँ ये स्पीकर था दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। तो ये जो स्पीकर है, जो ब्लैक कलर का ऊपर है, वो जो रेड कलर का जो नीचे वाला वायर होता है, तो वहाँ से मैंने एक ये लिया है जंपर। तो इस जंपर को कहाँ पे ऐड करना है आपको, इस जंपर को यहाँ पे देख सकते हैं, आपको यहाँ पे एक डिस्प्ले का साइन है। तो यहाँ पे जो दूसरा नंबर है इसका, आपको वहाँ पे से ऐड कर देना है। तो आप इस डिस्प्ले पे चेक करके देख लीजिएगा, पहले एक वहाँ पे लगा लीजिएगा आप रेड कलर का, फिर आप ऐसे करके चेक कर सकते हैं, ठीक है गाइस। या फिर यहाँ पे कोई सी भी जगह आप चेक कर सकते हो। तो काफ़ी जगह होती है जहाँ पे आप चेक करते हैं, यहाँ पे कहीं पे भी आप लगा कर चेक कर लीजिएगा, जो कि आपका स्पीकर बोल जाएगा। तो चलिए, मैं वहाँ पे अब जंपर आपको करके दोबारा इसके बाद सुना देता हूँ। सो गाइस, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे जो सेकंड वाला प्रिंट है तो इस पर यहाँ पे वायर लगा दिया, और जो मैंने रेड वाला बताया था वो यहाँ पे रेड वाला स्पीकर का वायर होता है वहाँ पे लगा दिया। अब मैं आप लोगों को इसको ऑन करके दिखा देता हूँ, ठीक है। ऑन करने पे ही इसकी आवाज़ आ जाएगी। तो यहाँ पे देखिए, मैं इसको ऑन कर लेता हूँ। तो हर चाइना के फ़ोन पर आप ये कर सकते हैं। कोई से भी आपका चाइना का फ़ोन है, अगर आपके स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही है तो ऐसा आवाज़ ला सकते हैं। देखिए, ऑन कर लिया मैंने मोबाइल, अब आपको आवाज़ सुनाई देगी। तो देख सकते हैं आवाज़ सुनाई दे रही है। अब मैं आप लोगों को यहाँ पे इसकी रिंगर भी सुनाकर दिखा देता हूँ, ओके गाइज। तो जैसे कि आप लोगों ने सुन ही लिया होगा, तो ऐसे आप कर सकते हैं बहुत इजीली तरीका। तो ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना, ताकि आप लोगों को इसी तरह की टेक्नोलॉजी वीडियो आपको मिलते रहें। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपका बहुत फ़ायदा होने वाला है। तो दोस्तों, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में अगले फ्यूचर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।